तुम्हें छात्रावाद में इसीलिए भेजा था कि तुम परीक्षा में प्रथम आए, लेकिन तुमने तो भी बेकार की बातों में समय बिगाड़ना शुरू कर दिया इसके कर, इसको कहते हैं आए थे भजन को ओटन लगे कपास अर्थात अच्छा काम छोड़ के महत्वहीन महत्वहीन काम में लग जाना एक तो तुमने चोरी की और ऊपर से मुझे ही डांट रहे हो इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे अर्थात अपराधी द्वारा अन्य दोष को धमकाने हमने तो तुम्हारी दुकान की प्रसिद्धि सुनकर सामान खरीदा था मगर आपका सामान तो बहुत ही घटिया निकला इसे कहते हैं उच्ची दुकान फीका पकवान अर्थात प्रसिद्धि के अनुरूप न होना वह शराबी भी देखा है। जुआ भी खेलने लगा इसे कहते हैं एक तो करेला दोष के साथ दूसरा दोष भी लग जाना। जब से धनराज हमारी कक्षा में आया है उसने कई बार चोरी की है उसकी देखा देखी में कई और लड़के भी उसकी लत में पड़ गए हैं ठीक कहा है एक सड़ी मछली सारे तालाब को गंदा कर देती है अर्थात एक की बुराई के कारण सबकी बदनामी होनी

व्यक्ति कष्ट सहन कर लेता है लेकिन पैसे खर्च नहीं करता कमल ने इस बार सौ मीटर की दौड़ में प्रथम स्थान प्राप्त करने का दावा किया था वह प्रथम तो क्या तृतीय भी ना आ सका इसे कहते हैं जो गरजते है सो बरसते नहीं अर्थात जो डिंग मारते है वे काम नहीं करते तुम्हारे विद्यालय की बहुत प्रशंसा सुनी रखी थी पर आकर देखा तो पढ़ाई का स्तर भी कुछ नहीं इससे कहते नाम बड़े और दर्शन छोटे अर्थात प्रसिद्धि भी नहीं सारे साल तो तुमने पढ़ाया नहीं तीन होने के सपने देख रहे। यह संभव नहीं है उसका साथ छोड़ दो वो पूरा गुंडा है कभी भी तुम्हें भी ले बैठेगा जानते नहीं हो उसको ही कहते कोयला की दलाली में हाथ काला अर्थात बुरे के साथ रहने पर बुराई मिलती है अक्कल बड़ी अक्कल बढ़िया भैंस शरीर बड़ा होने की अपेक्षा अक्कल बढ़िया होती आसमान से गिरा खजूर में अटका एक के बाद एक में ने जैसे करनी वैसी बनी जो जैसा करता है उसे उसके अनुसार फल बताना पड़ता है